Hi dear students, welcome to business studies class. So in last class we are discussing about the communication service. So communication means what, and within the communication service there are two types of services are there. One is a post office service and second one that is a telecom service. So in last video we are discussing about detailed concept what is mean communication service and post office service and what are the main services offered by the post office. So one of the content left within the post office, that is which are the financial services, which are the financial services provided by the post office, that content we are left. So we will discuss the concept of what are the financial services provided by the post office and another communication service, that is a telecom service, and which are the types of telecom service we will discuss in this video. Okay, so in last class we are discussing post office service means post office, it is one of the department of government of all India. Okay, so any message if you have to pass to the another person, so in earlier days we are going to pass through a post. Okay, means mailing or any courier, it is going to be passed through a post. Okay, so rather than that, not only the transferring of a message, not only the transferring of mail, rather than that, post office performing the financial services provided to their customer. So which are the financial services and why they are started to provide the financial services to the customer? Because in earlier days, that is in initial days, due to the lack of banking facility, so in earlier days there was a limited bank out there. So all banks are not, see, limited banks, so that's why what are the banking facilities are so limited at that time. So post office, it is work like a bank only in earlier days. Still also they are going to give a different financial services to their customer. So humne last video mein dekha tha ki communication service ke part start kiya tha, within the communication service detail mein dekha hai कम्युनिकेशन सर्विस का मतलब क्या है. उसके बाद उसमें दो टाइप आते हैं, एक तो पोस्ट ऑफिस सर्विस है, दूसरा टेलीकॉम सर्विस है. सो पोस्ट ऑफिस सर्विस हमने लास्ट वीडियो में स्टार्ट किया था, और पोस्ट ऑफिस सर्विस एंड व्हाट आर द मेन फैसिलिटीज ऑफर्ड बाय द पोस्ट ऑफिस सर्विस हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया है. और एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है पोस्ट ऑफिस सर्विस में, सो दैट इज अ फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडेड बाय द पोस्ट ऑफिस. सो पोस्ट ऑफिस में जो भी फाइनेंशियल सर्विसेज है, फाइनेंशियल यानी कि पैसों से रिलेटेड जो भी पोस्ट ऑफिस सर्विस देते हैं, जैसे कि बैंक हमें सर्विस देते हैं, आरडी का है, दैट इज रिकरिंग डिपॉजिट बैंक करके लेते हैं, या फिर फिक्स डिपॉजिट करके बैंक लेते हैं, बैंक में सेविंग अकाउंट रहता है, सिमिलर फैसिलिटीज ऑल्सो गोइंग टू बी प्रोवाइडेड बाई द पोस्ट ऑफिस. सो पोस्ट ऑफिस में ऐसे कौन से मनी इन्वेस्ट करने के लिए, पैसा इन्वेस्ट करने के लिए कौन से स्कीम है, सो वी विल डिस्कस इन दिस वीडियो. ओके, सो फर्स्ट दैट इज इनिशियल ड्यू टू द लैक ऑफ बैंकिंग फैसिलिटी. तो एक क्यों स्टार्ट हुआ, सी बैंक वॉज देयर, सो व्हाई द पोस्ट ऑफिस स्टार्टेड टू गिव द फाइनेंशियल सर्विसेज टू देयर कस्टमर, बिकॉज पहले इतना बैंक फैसिलिटी इतना मतलब अपडेटेड नहीं था, बैंक भी इतने नहीं थे. तो लोगों का जो भी पैसा है वो सेव करने के लिए, वो सिक्योर रखने के लिए पोस्ट ऑफिस ने भी फाइनेंशियल सर्विस लोगों को देना स्टार्ट किया. तो कौन से सर्विसेज देते, अभी अकॉर्डिंग टू सिलेबस वी विल डिस्कस, बट वो छोड़ के भी बहुत सारे सर्विसेज अभी पोस्ट ऑफिस उनके कस्टमर को दे रही है. सो फर्स्ट वन इज द रिकरिंग डिपॉजिट दैट वी आर कंप्लीटेड विद इन द टाइप्स ऑफ बैंक अकाउंट. बैंक अकाउंट में हमने देखा है कि व्हाट इज द रिकरिंग डिपॉजिट, दैट इज आरडी, वी कैन कॉल द आरडी. सो द आरडी फैसिलिटीज आल्सो गिवन बाय द पोस्ट ऑफिस, सो दैट इज अमाउंट इज डिपॉजिटेड रेगुलरली फॉर द सर्टेन अमाउंट यू हैव टू डिपॉजिट रेगुलरली फॉर द फिक्स पीरियड ऑफ टाइम एंड आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ योर मैच्योरिटी योर अमाउंट प्लस इंटरेस्ट इज पेड आफ्टर योर मैच्योरिटी. सो रेगुलर डिपॉजिट का मतलब क्या है, आरडी हमने टाइप्स ऑफ बैंक अकाउंट में भी डिटेल में लिखा है कि जो भी आप सेविंग करना चाहते हो, एक मंथली एक फिक्स्ड अमाउंट, मंथली एक 100 रुपीज है तो 200 300 जो भी आपको फिजिबल है उतना अमाउंट आप मंथली पोस्ट ऑफिस पे जमा कर सकते हो, और फॉर अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम, यानी आप डिसाइड करो कि कितने साल तक आपको भरना है वो आरडी. सो पर्टिकुलर अमाउंट आप डिसाइड करो कितना अमाउंट भरना है, मंथली आपको उतना
अकाउंट में भरना चाहिए अलॉन्ग विथ फिक्स पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि कितने साल तक, एक साल का आरडी बना रहे हो, दो साल का, तीन साल का, चार साल का, पांच, ये डिपेंड ऑन यू. ओके, सो एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ मनी फॉर पर्टिकुलर टाइम ऑफ पीरियड यू आर गोइंग टू डिपॉजिट इन योर पोस्ट ऑफिस. सो वो खत्म होने के बाद सपोज आपने डिसाइड किया कि 100 rupees पर मंथ यू आर गोइंग टू पे फॉर 2 years. 100 rupees हर महीने आप 2 साल के लिए बैंक और पोस्ट ऑफिस में भर रहे हैं, तो उसके बाद जो भी आपका अमाउंट होगा. ओके, सो 100 rupees इफ यू आर पेइंग एक साल का 1200 होगा, 2 साल का 2400 होगा. सो वो 2400 प्लस जो भी उसके ऊपर इंटरेस्ट आएगा, दैट अमाउंट इट इज गोइंग टू पे टू दैट कस्टमर आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ मैच्योरिटी. यानी कि आपका जो भी साल, एक साल रहेगा, 2 साल, वो खत्म होने के बाद जितना भी आपका सेविंग हुआ है उतना अमाउंट प्लस इंटरेस्ट ब्याज उसके ऊपर पोस्ट ऑफिस देखते हैं. इट इज सिमिलर लाइक बैंक में जैसा आगे रहता है, दैट इज सिमिलर. सेम थिंग नेशनल सेविंग स्कीम, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, दैट इज NSE. सो दैट इज अ वेरी पॉपुलर स्कीम फ्रॉम द पोस्ट ऑफिस. इंटरेस्ट इज मोर देन द एफडी. सो इट इज सिमिलर लाइक हाउ यू आर गोइंग टू गो फॉर द एफडी फिक्स्ड डिपॉजिट. ओके, बट नेशनल सेविंग स्कीम सर्टिफिकेट में क्या है, इट इज लाइक एफडी मनी. जैसा आपका एफडी रहता है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट रहता है, यानी कि बैंक में आपको जितना चाहे पैसा एक ही बार में, दैट इज लमसम अमाउंट, एक ही बार में, मतलब आरडी में कैसा रहता है, लेकिन आरडी पर मंथ आपको सेम अमाउंट ऑफ मनी अकाउंट में भरना चाहिए. बट एफडी में कैसा है, एक ही फिक्स्ड अमाउंट, एक ही अमाउंट एक ही बार में, एक कितने सम पीरियड ऑफ टाइम, सम पीरियड ऑफ टाइम यू हैव टू सेव इट. ओके, सो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ मैच्योरिटी यू आर गोइंग टू गेट दैट यूर लम्स अमाउंट अलॉन्ग विद द इंटरेस्ट, प्रिंसिपल अमाउंट अलॉन्ग विद द इंटरेस्ट. सो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट एक एफडी की तरह ही है. आप जो चाहे अमाउंट, कम से कम 1000 से स्टार्ट होता है, सो जो अमाउंट चाहिए उतना अमाउंट आप आरडी में भर, मतलब एफडी, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट पोस्ट ऑफिस में जाके उतना अमाउंट आप दे दो और बोलो कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट निकालना. तो बेसिकली द नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट इट इज फॉर 5 years. अभी रेगुलर आप बैंक में जाओगे तो आपका एफडी कम से कम 1 साल तक कर सकते हो, उसके बाद इट इज योर चॉइस. ओके, नो प्रॉब्लम. बट जो भी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है वो कम से कम 5 साल के लिए इतना अमाउंट आपको फिक्स रखना है. 1000 सपोज आपने डिसाइड किया, यू वांट टू फिक्स द 1000 rupees फॉर द 5 years. सो उसके बाद आपका 1000 अलॉन्ग विद द इंटरेस्ट यू हैव टू मीन्स पोस्ट ऑफिस इज गोइंग टू गिव टू यू टू देयर कस्टमर. ओके, सो अमाउंट जस्ट सिमिलर लाइक एफडी, बट व्हाट इज द बेनिफिट इफ यू कंपेयर विद एफडी, यू आर गोइंग टू गेट अ मोर इंटरेस्ट रेट फ्रॉम इट. सो जो भी इंटरेस्ट रेट है बैंक से कंपेयर करोगे, जो भी नेशनलाइज बैंक है उनसे कंपेयर करोगे, तो यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिलेगा. खाली अपने का इंटरेस्ट रेट SBI का देखा तो 6.5 or 6 something है, बट अकॉर्डिंग टू द न्यू अपडेशन पोस्ट ऑफिस में NSE के लिए 7.99% इंटरेस्ट रेट है. खाली बैंक में आपने एफडी रखा SBI में, सो 6.5% समथिंग के थे, सो इंटरेस्ट रेट इसके ऊपर ज़्यादा है. दैट इज अ नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट. नेक्स्ट दैट इज किसान विकास पत्र, दैट इज ऑल्सो वेरी पॉपुलर स्कीम ऑफ पोस्ट ऑफिस. सो विद इन दैट वॉट यू हैव टू डू, सेम एज अ एफडी, बट यू हैव टू फिक्स रिड्यूस फॉर 10 years एंड इट इज एक्सेप्ट योर टैक्स ऑल्सो. ओके, सो दैट इज अ सेविंग स्कीम, इन्वेस्टेड मनी is double. So that is also important concept. So national saving certificate में क्या है, ये एफडी की तरह ही है, कम से कम आपको 5 साल के लिए रखना है चाहिए, बट अकॉर्डिंग टू द न्यू अपडेशन यहाँ पे 10 साल भी बनाया गया है, यहाँ भी इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है. सो किसान विकास पत्र का क्या है, एक पर्टिकुलर अमाउंट आप पोस्ट ऑफिस में रखना है, 10 साल के बाद आपकी वो अमाउंट डबल होगी. यानी आपने 1000 rupees रखा किसान विकास पत्र में, 10 साल के बाद इट इज गोइंग टू बिकम 2000. सो इट इज ऑल्सो हैविंग मोर इंटरेस्ट रेट ऑन इट. सो विद इन द 10 year 4 months, दैट
is the maturity period for the Kisan Vikas Patra. So, Kisan Vikas Patra mein aapne jitna paisa bhara hai, 10 years plus 3 months, 4 months. Uske baad aapka jo bhi paisa hai, wo double hoga. That is also a very popular scheme of post office. Next, Public Provident Fund, PPF. Okay. So, what is this? In this account, a person can deposit maximum 15 lakh minimum any in financial year, and money can be withdrawn after 15 year benefit of pension. So, Public Provident Fund means what? You have to fix a certain amount for a 15-year period of time. For 15-year period of time, and after that, you are going to get a pension from that money. So, Public Provident Fund का मतलब क्या है? आप post office में एक fixed amount, ज़्यादा से ज़्यादा 15 lakh भर सकते हो, एक fixed amount post office में भरना चाहिए. So, उसके बाद after 15 years, उसके बाद 15 year खत्म होने के बाद आपको pension के नाम पे ऊपर पोस्ट ऑफिस आपको पैसा देगी, पेंशन, यानी कि थोड़ा पैसा आपके प्रिंसिपल अमाउंट प्लस इंटरेस्ट. सो हर साल हर महीने आपको पेंशन स्कीम लागू हो जाएगी. दैट इज अ पब्लिक प्रोविडेंट फंड, पीपीएफ. द नेक्स्ट इज द नेक्स्ट स्कीम, दैट इज अ मंथली इनकम स्कीम, MIS. So, within that you have to fix the amount that is deposited in this interest per month it is going to given to their customer. So, another popular scheme of post office, that is the MIS, that is a monthly income scheme. So, इसमें क्या होता है, एक आपको fixed amount post office में रखना है, कितना भी रखो आप fixed amount post office में रखना चाहिए. उसके बाद हर महीने आपको जितना amount रखा है उसका interest आपको हर महीने मिलता जाएगा. That is the monthly income scheme. Suppose आपने 1000 rupees रखा है और interest rate है 10%. तो आपने 1000 monthly income scheme में रखा है तो interest rate है 10%, यानी कि आपको 100 rupees per hundred divided by 10 rupees per month आपको आएगा. That is 10 rupees you are going to get per month. So next, another popular scheme that is provided by the post office, that is the Sukanya Samruddhi Yojana. So that is also very popular post office scheme, Sukanya Samruddhi Yojana. So within that, what you have to do? If you have girl child, the age between 1 year to 9 years. If you have girl child, the age between 1 year to 10 years. So, in that, per month you have to deposit some amount for a 15-year period of time. 15-year period of time. And after that, you should not pay anything. But maturity period is 21 years. So after that, you are going to get the more benefit of this scheme. What is, see, after 15 to 21, that is 6 years, the government is going to pay your deposit there, and after that you are going to get your principal amount with the interest. And recently, the maximum interest rate, it is on this scheme, that is the Sukanya Samruddhi Yojana. So, अभी पोस्ट ऑफिस का पॉपुलर स्कीम कौन सा है? तो सुकन्या समृद्धि योजना है. स्कीम बहुत पॉपुलर है क्योंकि इसके ऊपर इंटरेस्ट रेट ज्यादा है. आई थिंक 8.9% इंटरेस्ट रेट है सुकन्या समृद्धि योजना पे. तो ये स्कीम क्या है, जिसके घर में भी बेटियां है, गर्ल चाइल्ड, ओके, वो गर्ल का एज 1 year to 10 year के बीच में होना चाहिए, उसके नाम के ऊपर आप सुकन्या समृद्धि योजना बना सकते हो. यानी कि हर महीने आपको एक फिक्स्ड अमाउंट आपको हर महीने डिपॉजिट करना पड़ेगा. अभी उसका लिमिटेशन है कि कम से कम आप 250 rupees पर मंथ भर सकते हो. 250 rupees पर मंथ उस स्कीम के ऊपर भर सकते हो. सो हर महीने आपको वो फिक्स्ड अमाउंट
भरना चाहिए स्कीम के ऊपर 15 ईयर तक उसके ऊपर भरना चाहिए। 15 ईयर इट इज डिपॉजिटिंग टाइम पीरियड, 15 साल आपको उतना अमाउंट उस स्कीम में भरना चाहिए। उसके बाद जो भी 6 ईयर है आपको अमाउंट भरने की कोई भी आवश्यकता नहीं, 15 साल तक उतना ही भरना है। बट एक 21 ईयर्स कंप्लीट होने के बाद, मतलब आप सपोज आपकी गर्ल का एज है 5 ईयर्स है, तो आपका गर्ल का एज 5 ईयर्स है क्योंकि उसके बाद 15 ईयर, मतलब आपका गर्ल का एज बनेगा 20 ईयर्स। ओके, सो इसके बाद फिर से 6 ईयर, क्योंकि 26 ईयर यहाँ पे फिर से 6 ईयर, सो इट इज लाइक टोटल मैच पीरियड ऑफ 21 ईयर्स। 15 साल तक आपको पैसा भरना है, सो उसके बाद 21 ईयर खत्म होने के बाद आपको पैसा अलॉन्ग विद द इंटरेस्ट गवर्नमेंट आपको देगी। और मेन बेनिफिट क्या है, इसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगता, दैट इज द मोस्ट एडवांटेज। ओके, सो जो भी है टैक्स यहाँ से डिडक्ट हो जाता है। सपोज आपकी बेटी 5 ईयर्स की है तो बेटी 15 ईयर तक होने तक आपको पैसा भरना चाहिए, और जब भी आपकी बेटी 26 ईयर की होगी तब वो आपको पैसा मिलेगा। सपोज आपको आपकी बेटी 1 साल की है तो प्लस 15 ईयर भरना चाहिए, यानी कि आपकी बेटी 16 ईयर तक होगी तब तक आपको पैसा भरना पड़ेगा, प्लस सिक्स ईयर यानी कि आपकी बेटी 22 ईयर्स होने के बाद आपको पैसा वापस मिलेगा। दैट इज द मोस्ट पॉपुलर स्कीम ऑफ पोस्ट ऑफिस। ओके, सो दैट इज अ पोस्ट ऑफिस स्कीम, फाइनेंशियल पोस्ट ऑफिस प्रोवाइडेड द फाइनेंशियल स्कीम्स, दैट इज अ ओवर। नाउ वी विल गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टेलीकॉम सर्विस। सो टेलीकॉम मीन्स इट इज अ बैकबोन फॉर एनी बिजनेस एक्टिविटी। सो बैकबोन ऑफ एवरी बिजनेस हेल्प्स इन इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट ऑफ कंट्री। सो जो भी हम अभी मोबाइल फोन्स, टेलीफोन्स, कंप्यूटर, इंटरनेट जो भी यूज कर रहे हैं, दैट डेफिनेटली कम्स अंडर टेलीकॉम सर्विसेज। ओके, सो टेलीकॉम सर्विसेज दैट इज अपडेटेड वर्जन ऑफ कम्युनिकेशन सर्विसेज। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया व्हाट डिसाइडेड, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया केप्ट अ विजन टू बिकम अ आईटी सुपर पावर बाय ईयर 2025। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या डिसाइड किया है, हमारा देश जो भी है वो आईटी सुपर पावर होगा, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी का मतलब है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी सुपर पावर 2025। अभी 5 ईयर्स है, स्टिल वी हैव 5 ईयर्स टू बिकम आईटी सुपर पावर विद इन द वर्ल्ड। ओके, आईटी के लिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए हमारा जो भी इंडिया है वो बहुत फेमस है। जब भी आप फॉरेन में काम करने के लिए जाओगे, सपोज फॉरेन वाले आपको ऑब्वियसली एक क्वेश्चन पूछेंगे, दैट इज यू आर वर्किंग विद इन द आईटी सेक्टर, यानी कि आउटसाइड कंट्री जो भी हमारे देश के लोग काम कर रहे हैं मोस्टली वो आईटी सेक्टर में काम कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन सेक्टर, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर में काम कर रहे हैं। सो वी शुड बी प्राउड अबाउट इट। नेक्स्ट, सो विच आर द टाइप्स ऑफ टेलीकॉम सर्विसेज। सो फर्स्ट वन इट इज अ सेल्युलर मोबाइल सर्विस, दैट मीन्स व्हाट वी आर यूजिंग द मोबाइल फोन्स, दैट इज ओनली मोबाइल सर्विसेज लाइक अ वॉइस एंड नॉन वॉइस मैसेज और डाटा सर्विसेज वी कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन पर्सन टू द अनदर पर्सन। सो इट इज अ डायरेक्ट इंटरकनेक्टिविटी थ्रू द रेडियो चैनल्स आर देयर, रेडियो वेव्स आर देयर नो, सो थ्रू दैट वी आर गोइंग टू कनेक्ट विद ईच अदर। सो सेल्युलर मोबाइल सर्विस का मतलब क्या है, जो भी आप अभी मोबाइल फोन्स यूज कर रहे हैं, सो दैट एवरीथिंग कम्स अंडर द सेल्युलर मोबाइल सर्विस। सो ए वॉइस मैसेज, यानी कि हम एक दूसरे के साथ बात कर भी सकते हैं, वॉइस मैसेज भेज सकते हैं, यानी कि नॉन वॉइस, यानी कि हम फोटो भेज सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं, नॉन वॉइस मैसेज सर। ओके, अदरवाइज मैसेज टाइपिंग, टेक्स्ट मैसेज में भी देयर, सो एक दूसरे के हम कुछ भी शेयर कर सकते हैं थ्रू आउट सेल्युलर मोबाइल सर्विस। सो इट हैव इंटरकनेक्टिविटी। सो एक ऐसा वर्क होता है जो भी रेडियो वेव्स है, मतलब अभी रेडियो वेव्स है कि सी एवरीथिंग व्हाट यू व्हाट इज इंटरनेट फैसिलिटीज गोइंग टू रन थ्रू द रेडियो वेव्स। सो जो भी वेव्स लहरी बोलते हैं हम, उससे एक कनेक्टिविटी हो जाती है इंसान से दूसरे इंसान को, उनकी फ्रिक्वेंसी मैच हो जाएगी तो दे आर गोइंग टू कम्युनिकेट विथ ईच अदर।
नेक्स्ट फिक्स्ड लाइन सर्विस, सो जो भी ओल्डर डेज में लैंडलाइन सर्विसेज था, ओके, सो दैट इज अ फिक्स्ड लाइन सर्विस, लैंडलाइन सर्विस, ओके, सो इट इज कनेक्टेड थ्रू द फाइबर ऑप्टिक केबल, सो उसके लिए एक वायर केबल लगती थी, सो उसके थ्रू वी आर गोइंग टू सेंड अ वॉइस मैसेज देयर, ओके, नॉन वॉइस ऑल्सो वी कैन सेंड, ओके, सो नेक्स्ट वन इज the next type of telecom services, that is cable service. So already all of you know what the cables for your TV, television, okay, so that is only, it is a link transmission service at a license area. So jo bhi aapke ghar mein TV chalti hai wo cable, pehle cable ke basis pe chalti thi, but still abhi bhi koi koi ghar mein cable rehta hai, TV ka cable hai, so it is ek optic fiber lagti hai और स्पेसिफाइड एरिया में, सभी के घर में केबल होगी या नहीं होगी दैट नॉट द मैटर, जिनको चाहे उनके घर में, दैट इज अ स्पेसिफाइड लाइसेंस एरिया में ही जिसको चाहे उसको केबल लगा के हम एंटरटेनमेंट सर्विस दे सकते हैं, दैट इज अ टीवी, ओके. नेक्स्ट वन इज अ वी सैट, दैट इज अ वेरी स्मॉल पार्चर टर्मिनल. सो वी सैट सर्विस का मतलब क्या है, जो भी सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन करते हैं, सो सपोज आपको सैटेलाइट को पता होगा, तो जो भी सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन है, सपोज यहाँ से इंसान ने कुछ भी इंफॉर्मेशन भेजा तो डायरेक्ट इंसान को नहीं जाता, उसको भेजना नहीं, इट इज नॉट डायरेक्ट कनेक्टिविटी, सो वॉट एवर इन्फॉर्मेशन यू आर गोइंग टू सेंड, इट इज गोइंग टू सेंड टू सैटेलाइट एंड सैटेलाइट इट इज गोइंग टू सेंड टू दिस रिसीवर, इज अ रिसीवर, ओके, इज अ ट्रांसफॉर्मर, सो वॉट एवर मैसेज इट इज गोइंग टू पास बाय दिस पर्सन टू दिस पर्सन इज अ सेंडर, ओके, सो जो भी हमें मैसेज एक दूसरे को पास करना है वो इंसान भेजेगा, वो सैटेलाइट के थ्रू दूसरे इंसान के पास जाएगा, दैट इज अ वीसैट, दैट इज अ वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल. नेक्स्ट वन दैट इज अ डीटीएल, सो ऑलरेडी ऑल ऑफ यू नो इज अ डीटीएल, डीटीएल दैट इज अ डायरेक्ट टू होम, जो भी हमारे टीवी जब भी चल रहे दैट इज अ वी हैव अ पर्टिकुलर एंटीना एंड डिश रहती है, सो वो डिश दैट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन सैटेलाइट सर्विस, सो जो भी एंटरटेनमेंट यहाँ से भेज रहे हैं वो सैटेलाइट के पास जाएगा और यहाँ पे पर्टिकुलर डिश होगा तो ही ये कैप्चर करेगा, जो भी वो भेजते हैं यू कैन वॉच द डिश, दैट इज अ डायरेक्ट टू होम. सो दीज आर द, सो इन दिस वीडियो वी आर डिस्कस्ड अबाउट व्हाट आर द फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द पोस्ट ऑफिस एंड व्हाट इज द टेलीकॉम सर्विसेज एंड टाइप्स ऑफ टेलीकॉम सर्विसेज. इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट बिजनेस सर्विसेज. So I hope you got the clear concept about this communication service. Suppose if you have any doubt, we will clarify your doubt within the live class. So thank you so much. Bye bye. Take care.